आज हम और जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा बाप ने बड़ी मुश्किलों से 12 टोकन देकर बंदे 12 नहीं 20 टोकन देकर बंदे को चौधरी ओपन करवाई है गाड़ी जो लगती है और बड़ी बेहतरीन गाड़ी है जैसा कि आपको पता है। तो आपको गाड़ी देखिए जरा, गाड़ी वो देखो नहीं, वो तो होगा गाड़ी माशाल्लाह बड़ी बेहतरीन इसको अच्छा लग रहा है। सही इसमें गेम को स्टार्ट करें। चलो स्टार्ट करो। अकेला जाएगा। चलो चलो फैसला दो नहीं कहाँ गया तो। वो तो आया ही नहीं, वो खेल रहा है भाई। अच्छा चलो लेकिन आज फ्राइडे है क्या? फ्राइडे नहीं आज फिर मंगल है। तो सब लोग बाहर व्हाइट कपड़े क्यों पहन के घूम रहे हैं? ऐसे ईद खत्म हुई है ना इस वजह से। तब तो मैंने भी तो व्हाइट पहना था आज, तुमने तो रेड पहना हुआ है। चड्डा मैं तो चड्डा ही पहनूंगा। मेरे को भी पसंद है, लेकिन गर्मी के लिए बेस्ट है। अब गेम जल्दी स्टार्ट हो। अच्छा गेस करके बताओ कौन सी मैप में चल रही? बेस्ट ट्रिप में नहीं, उस मैप का नाम बताओ, नाम। मैप का नाम तुम्हें डिजर्ट। हाँ? नहीं, चीटिंग कर लिया, दी चीटिंग डिजर्ट बिना देख के दी नहीं। डिजर्ट हाँ दी डिजर्ट हाँ। डेजर्ट। अब गेम स्टार्ट हो जल्दी से। गेम स्टार्ट हो जा कौन है? आवाज आने लगी यार, इतना टाइम लगाती है क्या गेम स्टार्ट होने में समय। हंगर तो कट्टी होगा ना। अरे यार इतना टाइम थोड़ी लगता है यार। हो गई। ओके चलो शुरू करो। लेकिन पहले फ्यूल तो लेके जाए। फ्यूल तो डालो, गाड़ी का जुगाड़ तो कराओ। ये जो गाड़ी है ना खटारा पड़ी, इसको नहीं लेके जाएंगे आज। आज वो देखो हम वो वहाँ पे वाली गाड़ी उठा लो। अबे फ्यूल लेके जाते हैं अपनी नई गाड़ी में। लेकिन 100 लाइक आने चाहिए। 100 चलो चलो उठाओ ये बैग उठाओ। बैग नहीं है। कौन सी गाड़ी में चलोगे आज? ये जो नया लोग की है। कमाल की गाड़ी है यार, इसके टैक्सी है ये तो। ढीले हुए पड़े हैं। चलो चलो बैग रखो पहले। बैग पहले ही वो ऐसे ही है यार, तुम और सामान ले आए हो। टायर तो लगाओ पहले उसको। पहले डिग्गी लगाएंगे। पहले टायर, चलो डिग्गी लगाओ। अब टायर लगाओ टायर। टायर मुझे नहीं, अरे टायर तो अपनी गाड़ी जैसे हैं। लेकिन ये टायर उल्टे लग जाएंगे, मुझे पता है टायर नहीं उल्टे नहीं, सीधे लगाओ। देखो उल्टे लगे। सीधे लगाओ सीधे। सीधे लगाओ सीधे। लेकिन सीधे सीधे लगाओ यार। पता नहीं उल्टा क्यों लग रहा है। और ये कर सीधा लगाओ। इंजन आप इंजन लगाओ चलो। इंजन को लगाना बहुत मुश्किल। अबे यार ये कहाँ घुस जाता है, एक तो इंजन दूसरा लाना पड़ेगा। टायर तो पूरे लगाओ यार। पापा उनको दूसरा इंजन लेने जा रहा हूँ। कहता हूँ उनको दूसरा टायर पूरे लगाओ तुम यार। ठीक है। अबे अबे कि 47 के लिए 99 रोबल्स कौन देगा? 99 तो बॉक्स कहाँ है हमारे पास। हमको पहले डेबिट कार्ड खरीदना पड़ेगा। छोड़ो 47 यार, बहुत है, हमें चाहिए ही नहीं। एक 47। यूट्यूबर तो पता है 1-2 हजार रोबक्स कौन खर्च करेगा इस गेम पे, पता है? हाँ ना। सुपर कार्स है ना, एक सुपर कार पूरे 1000 रोबक्स की थी, कौन बाय करेगा इतने वो तो रोबक्स? पैसे यूट्यूबर खर्च करते होंगे ना यार, उनके तो सब्सक्राइबर और व्यूज बहुत आते हैं ना, वो यूट्यूब पे कमाते ही हैं ना। वो कैसे कमाते? पता नहीं कैसे कमाते हैं। लेकिन वो तो इंडियन यूट्यूबर है। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि क्या स्टेयरिंग ये कैसा है, मुझे किसी गाड़ी में नहीं यहाँ लगा। लेफ्ट हैंड होता है बाहर के मुल्कों में ना, अमेरिका में और यूरोप में लेफ्ट हैंड ड्राइविंग होती है। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जरा पढ़ के बताओ। इंडिया में, बांग्लादेश यहाँ पे में, क्या लिखा हुआ है? टैक्सी लिखा हुआ है। टैक्सी इंडिया है। पाकिस्तान और इनमें जो है ना राइट हैंड ड्राइविंग होती है। हम दुबई में तुम्हें पता है, दुबई में भी लेफ्ट हैंड ड्राइविंग होती है। मुझे पता है वो लैम्बोर्गिनी चलाते हैं। वो तो लेफ्ट हैंड चलाते हैं ना। हाँ, टायर पूरे चलेंगे। एक रख के चलेंगे और दूसरा भरेंगे, एक हाँ। रख के चलेंगे। लेकिन हम पता है कितनी दूर जाएंगे?
हम पूरे 10,000 किलोमीटर कूद जाएंगे। अब देखो हम कितने किलोमीटर है। 2.8 मीटर ये तो फ्यूल है, ऊपर ऊपर किलोमीटर। अभी हमको 10 नहीं दे रहा। चलो देखते हैं कहाँ लेकिन तक। तुम जल्दी इधर आ जाते हो। हम कहीं पे भी नहीं रुकेंगे, भले अंगर खत्म हो जाए, हम कहीं पे भी नहीं रुकेंगे। चलो चलो, हम 10,000 किलोमीटर जाके ही रहेंगे। फ्यूल को अंदर रखो, यहाँ कहाँ रखा है, गिर जाएगा नहीं यहाँ से। गिरेगा, मैंने टच किया नहीं गिरेगा। अब देखना है, इस गाड़ी को चला के देखते हैं। हैंड ब्रेक तो नीचे हुए हैं, अंदर से देखो उसकी। ओ, गाड़ी तो बेहतरीन है। चलाते हैं अभी, रुको। यार वो पुश स्टार्ट होगी ना। अरे यार समझ, ये पुश स्टार्ट बाद में। अरे क्या कर रहे हो? नहीं गिर रहा। अभी तो हम जाते जा रहे हैं 100 किलोमीटर तो हमको बहुत ज्यादा लगता है, लेकिन थोड़ी देर नहीं चलती। कितनी स्पीड में भागने ये स्पीड है, ये किलोमीटर नहीं, यहाँ ये स्पीड है। अभी गाड़ी चल रही है, स्पीड से चल रही है। यहाँ पे 2 मीटर है, हम कितने आगे अभी हम जाएंगे पूरे 10,000 किलोमीटर। अभी तो बहुत रास्ता करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे स्पीड जा रहा है, लेकिन क्या क्षेत्र का मतलब पता नहीं। यहाँ पे आकाश मिलेगा तो मैं पिक्चर आता है ना, मेरे पास ऐसे इबादत करते हैं ना मस्ती पे। पास होता है, लेकिन मैं क्या करता फिर मैं जल लाना भूल जाता, नहीं तो उसकी बैंड बजा देता। पैर के बाद चलो ही। तो यहाँ पे तो वो तो लेते हैं, यहाँ पे लोग कुछ नहीं है। अरे तुम रोड पे चलो यार, छोड़ो, अभी गनफायर वगैरह आ जाएंगे। गन तुमने उठाई नहीं है। गन में कोई क्यों कैसे होता, बहुत पैसे से लोग मिल जाता है। ये हमारा आ गया अभी गाड़ी तो चलने में बड़ी बस है। वो तो नीचे वो क्या हुआ है, ओ खतम खतम। तो मेरे चक्कर में लगी, पता नहीं ऐसे भी तुम लग पता क्यों? नीचे क्यों रहा है। वो तो वहाँ पे तो जगह है क्या है। वो पत्थर गिर रहे हैं तो बच बच। अरे यार क्या कर रहा है तू? क्या हो रहा है बेटा? क्या हो रहा है अम्मा? चलिए इतना बहुत है। गाइस प्लीज हमारे भाई को गाइस चलो। अगर आप लाइक करेंगे ना,